अगर आपके भी घुटने में कट कट की आवाज आती है और घुटने में दर्द होता है तो ये 2 एक्सरसाइज करने से आपको घुटने के दर्द में सबसे आराम पहले मिलेगा। आपको इस तरह लेट जाना है और एक पाँव को स्ट्रेट करके ऊपर की तरफ उठाना है और 5 सेकंड तक इसको होल्ड करना है, देन रिलैक्स। इस एक्सरसाइज को 5 से 10 बार दोहराना दूसरी है। एक्सरसाइज में दोनों घुटनों के बीच में अपने दोनों हाथ रखने हैं और उसको दबा के रखना है और नी को ऊपर की तरफ उठाना है। 10 सेकंड तक इसको होल्ड करना है, देन रिलैक्स। इस एक्सरसाइज को 5 से 10 बार दोहराना है। अगर ये दोनों एक्सरसाइज आपने कर लिया तो कभी भी आपको घुटनों का दर्द नहीं होगा।